सो गाइस आज की इस वाली वीडियो में हम करने वाले हैं ड्रैग रेस, वो भी दो सुपर कार्स के बीच में। एक सुपर कार है ऑडी R8 एंड दूसरी है फेरारी स्पाइडर। एंड हाँ गाइस, इस वीडियो का क्रेडिट जाता है मिस्टर इंडियन हैकर को। और यार बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, तो सब्सक्राइब भी कर दिया करो। 1 2 3 तो भाई मेरे हिसाब से तो यार फेरारी स्पाइडर जीत चुकी है। बाकी आप बताओ कमेंट में। एंड ऐसी वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो।